एक बूढ़ा किसान एक सुनहरे गेहूं के खेत में मेहनत कर रहा है। उसके पास एक चंचल बिल्ली है जो तितली का पीछा कर रही है। किसान अपनी सब्जियों के बाग में झुककर देख रहा है। बिल्ली उसकी ओर उत्सुकता से देख रही है। सूर्यास्त के समय किसान और उसकी बिल्ली अपने छोटे से फार्म हाउस की ओर चल रहे हैं। किसान मुस्कुराते हुए ताज़ा सब्जियों से भरी टोकरी थामे हुए है। बिल्ली टोकरी के ऊपर खेल रही है। एक शांत शाम का दृश्य में आसमान में तारे चमकने लगे हैं। किसान और उसकी बिल्ली पोर्च पर बैठने लगे हैं।